प्राचीन काल की बात है। एक महान ऋषि हुए जिनका नाम था उद्दालक। उनके एक परम शिष्य थे काहोर। जब काहोर ने संपूर्ण वेदों का ज्ञान प्राप्त कर लिया, तब गुरुदेव उद्दालक ने उन्हें अपनी सुंदर कन्या सुजाता का विवाह उनके साथ कर दिया। काहोर और सुजाता उद्दालक ऋषि के ही आश्रम में रहते थे। काहोर वेदों के ज्ञाता थे और नियमित वेदों का पाठ किया करते थे। जब सुजाता गर्भवती हुई, तो गर्भ में पल रहा बालक भी वेद पाठ सुनने लगा। एक दिन गर्भ के अंदर से बालक ने अपने पिता से कहा, पिताश्री, आप दिन रात वेद तो पढ़ते हैं, लेकिन आपका उच्चारण ठीक नहीं है। मैंने गर्भ में ही आपके आशीर्वाद से वेदों का ज्ञान प्राप्त कर लिया है। आप केवल शब्दों को पढ़ते हैं, लेकिन अर्थ नहीं समझते। ज्ञान शब्दों में नहीं, अर्थ में है। ये सुनकर काहोर क्रोधित हो गए। उन्हें अपमानित महसूस हुआ कि एक अजन्मा बालक उन्हें ताना मार रहा है। उन्होंने क्रोध में आकर उस बालक को शाप दे दिया, जैसे तू बातों में टेढ़ा है, वैसे ही तू जन्म लेते ही 8 अंगों से टेढ़ा होगा। इस शाप के कारण बालक का शरीर जन्म से ही 8 जगहों से टेढ़ा था, इसलिए उसका नाम पड़ा अष्टावक्र। जब अष्टावक्र जन्मे, तो उसी समय एक शास्त्रार्थ प्रतियोगिता का आयोजन राजा जनक के दरबार में किया जा रहा था। वहां घोषणा की गई थी कि जो उस शास्त्रार्थ को जीतेगा, उसे हजारों गायें, जिनके सींगों पर सोना और गलों में हीरे जवाहरात थे, पुरस्कार स्वरूप दी जाएंगी। महापंडित वंदन उस शास्त्रार्थ में विजेता हुए, जबकि अष्टावक्र के पिता काहोर को पराजित होने पर जल में डुबोकर मार दिया गया। अष्टावक्र को उनकी मां ने पाल पोस कर बड़ा किया। वे अपने नाना उद्दालक को ही अपना पिता समझते थे। 12 वर्ष की आयु में जब उन्होंने सत्य जाना कि उनके असली पिता को शास्त्रार्थ में हराकर मार डाला गया था, तो वे आहत हो उठे। उन्होंने प्रतिज्ञा की कि वे अब वंदन से शास्त्रार्थ करेंगे और अपने पिता का बदला लेंगे। मां ने उन्हें बहुत समझाया कि वहां जाना उनके लिए खतरनाक हो सकता है, लेकिन अष्टावक्र नहीं माने। वे अपने मामा श्वेतकेतु को साथ लेकर राजा जनक की सभा की ओर चल पड़े। राजमहल पहुंचने पर द्वारपाल ने उन्हें अंदर जाने से रोका। उसने कहा, केवल वृद्ध और ज्ञानी ब्राह्मण ही इस सभा में प्रवेश पा सकते हैं। तुम तो केवल एक बालक हो। अष्टावक्र ने तर्क दिया, मनुष्य की उम्र, शरीर की अवस्था या रंग रूप से उसका ज्ञान नहीं मापा जा सकता। ज्ञान आत्मा में होता है, शरीर में नहीं। काले रंग की गाय भी दूध देती है, और पीले रंग का तो केवल चमड़ा होता है। उनकी बातों से प्रभावित होकर द्वारपाल ने उन्हें दरबार में प्रवेश की अनुमति दे दी। सभा में अष्टावक्र को देखकर सब लोग हंसने लगे, क्योंकि वे 8 जगहों से टेढ़े थे। उनका चलना भी असामान्य था। उनको हंसता देखकर अष्टावक्र भी हंसने लगे। ये देखकर राजा जनक ने पूछा, बालक, सब लोग क्यों हंस रहे हैं? ये तो समझ में आता है, पर तुम क्यों हंस रहे हो? अष्टावक्र ने उत्तर दिया, राजन, मैं इसीलिए हंस रहा हूँ क्योंकि चमड़ी को देखने वाले मूर्खों की सभा में सत्य का निर्णय किया जा रहा है। ये लोग शरीर को देखकर ज्ञान का मूल्य आंक रहे हैं। ये सुनकर पूरी सभा शांत हो गई। राजा जनक ने उन्हें शास्त्रार्थ की अनुमति दी। शास्त्रार्थ आरंभ हुआ। अष्टावक्र और वंदन के बीच गहन शास्त्रार्थ हुआ, जिसमें दोनों ने एक के बाद एक प्रश्न किए। एक प्रश्न में अष्टावक्र ने पूछा, कौन सोता नहीं? उत्तर, मछली। किसका हृदय नहीं होता? उत्तर, पत्थर। कौन सी चीज वेग से बहती है? उत्तर, नदी। ब्रह्म की परिभाषा क्या है? उत्तर, जो स्वयं प्रकाशित है, जो सब में है, वही ब्रह्म है। इस तरह अनेक श्लोकों और मंत्रों से उन्होंने वंदन को बार बार निरुत्तर किया। अंत में वंदन हार मान गया। अष्टावक्र ने राजा जनक से कहा, जिस तरह वंदन ने मेरे पिता सहित अनेक ब्राह्मणों को पराजित कर जल में डुबो दिया था, उसी प्रकार मैं भी इसे वही दंड देता हूँ। राजा जनक ने सहमति दी और वंदन को जल में प्रविष्ट कराया गया। तभी जल से ब्राह्मणों की आत्माएं प्रकट हुई, जिनमें काहोर ऋषि भी थे। उन्होंने अपने पुत्र अष्टावक्र को आशीर्वाद दिया। राजा जनक अष्टावक्र से अत्यंत प्रभावित हुए। उन्होंने कहा, आप बालक नहीं, ज्ञान की साक्षात मूर्ति हैं, और उन्हें सम्मानपूर्वक विदा किया। अंत में अष्टावक्र नदी में स्नान करते हैं और उनका वक्र शरीर भी सीधा हो जाता है। वे दिव्य रूप में प्रकट होते हैं। ये कथा केवल शारीरिक रूप से विकल व्यक्ति की नहीं है, बल्कि उस आत्मा की है जो ज्ञान और सत्य के बल से पूरी सभा को मौन कर देती है। अष्टावक्र सिखाते हैं कि ज्ञान उम्र, रूप या शारीरिक स्थिति से नहीं, आत्मा और साधना से प्राप्त होता है।